Hello dear students, welcome to my video lecture. In today's video lecture I am going to explain volume integral. So let us see how to evaluate volume. So volume word mein hi sab kuch belong karta hai, jaise ki humne yahan par line integral padha tha. So line integral is evaluated along the curve. वहाँ पे सिर्फ एक ही वेरिएबल होने के कारण इन लाइन इंटीग्रल वी हैव यूज सिंगल इंटीग्रेशन. बट अगर आप सरफेस इंटीग्रल की बात करें सो देयर वी इवैल्यूएट डबल इंटीग्रेशन, राइट. और वॉल्यूम इंटीग्रल की तरफ अगर आप चलते हैं तो वॉल्यूम इंटीग्रल में डेफिनेटली वी इवैल्यूएट ट्रिपल इंटीग्रेशन. ओके, एंड दैट्स व्हाई वॉल्यूम इंटीग्रल अगर आपको पूछा जाता है देन इट्स फॉर्मूला इज ट्रिपल इंटीग्रेशन ओवर वी ऑफ डाइवर्जेंस ऑफ एफ बार डीवी. और हमें डाइवर्जेंस मालूम है, सो दिस डाइवर्जेंस इज नथिंग बट डेल डॉट एफ बार डीवी. ओके, और यहां पर डीवी जो है देयर डीवी इज इक्वल्स टू डी एक्स डी वाई डी जेड. And this region or volume V, V is the region bounded by the surface. Okay, V is the region bounded by the surface. Okay, so remember volume integral is nothing but triple integration of divergence of F bar dV. Okay, now let us see the example. So first example is if F bar equals to 2x square minus 3z into I minus 2xy into j minus 4xk, then evaluate triple integration over V of del dot F bar dV. Del dot means what? Means divergence is nothing but del dot F bar, right? So here we are going to evaluate this triple integration. But here what is V? So here we have given V, where V is bounded by the planes x equals to 0, y equals to 0, z equals to 0, and the plane 2x 2y plus z equals to 4. Okay, so first of all we find this divergence of f bar, because f bar is given to us. Okay, so here we have given f bar equals to, once again I write this f bar here, now we calculate this del dot f bar, or you may say divergence of f bar. So as we know del dot f bar, so del kya hota hai, del is I del by del x plus j del by del y plus k del by del z, right, and we take its dot product with this f bar. So generally what we do, while taking dot product we multiply coefficients of I, coefficients of j and coefficients of k, and then we take their addition. So here also we can directly take this dot product. Okay, so this dot product, agar aap I ke coefficients ki multiplication lege to aapko milega jaise ki del mein I ka coefficient hota hai del by del x, aur f bar mein I ka coefficient kya hai 2x square minus 3 z. Okay, plus del में j का coefficient होता है del by del y, and that of in f bar coefficient of j is what, minus twice x bar, plus del by del z of coefficient of k is minus 4x, which is equals to, so with respect to x अगर आप partial derivative इस फंक्शन का, तो 3z तो कांस्टेंट है, सो डेफिनेटली इट्स डेरिवेटिव इज 0, एंड डेरिवेटिव ऑफ 2x स्क्वायर आएगा 4x. देन विद रिस्पेक्ट टू y, डेरिवेटिव ऑफ दिस माइनस ट्वाइस एक्स वाई आएगा माइनस ट्वाइस एक्स, एंड विद रिस्पेक्ट टू z, माइनस 4x क्या है, कांस्टेंट है, सो इट्स डेरिवेटिव इज 0. ओके, नाउ 4x माइनस 2x इज 2x. This is value of del dot f bar. Okay, अब हमें del dot f bar तो मिल चुका है. Now it remain to find the limits. Okay, और limits find करने के लिए आपको जो v volume given है उसे हम यहाँ पर consider करेंगे. So here our v is bounded by planes
बाउंडेड बाय प्लेन्स एक्स इक्वल्स टू जीरो, वाई इक्वल्स टू जीरो, जेड इक्वल्स टू जीरो एंड ट्वाइस एक्स प्लस ट्वाइस वाई प्लस जेड इक्वल्स टू फोर. ओके, नाउ फ्रॉम दिस रीजन ऑफ इंटीग्रेशन वी फाइंड लिमिट्स ऑफ एक्स वाई एंड जेड. ओके, सो सी यहां पर एक्स वाई जेड की लोअर लिमिट्स ऑलरेडी गिवन टू अस. लोअर लिमिट्स आर एक्स जीरो जीरो एंड जीरो. नाउ इट रिमेन टू फाइंड अपर लिमिट्स ऑफ एक्स वाई एंड जेड. ओके, नाउ अगर आप इस प्लेन का इक्वेशन कंसिडर करते हैं तो यहां से आपको जेड की वैल्यू मिलती है फोर माइनस ट्वाइस एक्स माइनस ट्वाइस वाई और जेड का लोअर लिमिट कितना है जीरो. ओके, सो अलोंग वी अवर जेड वैरीज फ्रॉम जीरो टू यहां से वैल्यू मिलती है फोर माइनस टू एक्स माइनस टू वाई. अब हमें लिमिट्स फाइंड करनी है वाई के, तो फिर से वाई का लोअर लिमिट जीरो है. अब अगर आपको y का लिमिट फाइंड करना है तो उसमें z की टर्म नहीं रहेगी, मीन्स z इज इक्वल टू जीरो. अगर आप z इक्वल टू जीरो पुट करते हैं देन यू विल गेट टू एक्स प्लस टू वाई इक्वल टू फोर. अगर आप थ्रू आउट टू से डिवाइड करते हैं तो सेम इक्वेशन कैन बी रिटन एज x प्लस वाई इक्वल टू टू एंड फ्रॉम दिस वी गेट y इक्वल टू टू माइनस x. दैट्स why अपर लिमिट ऑफ y इज टू माइनस एक्स. अब हम चलते हैं एक्स की लिमिट की तरफ. सो फिर से यहां पर एक्स का जो लोअर लिमिट है दैट इज जीरो और एक्स का अपर लिमिट फाइंड करने के लिए अब हम क्या करेंगे, वाई इक्वल टू जीरो पुट कर देंगे, जेड इज ऑल्सो इक्वल टू जीरो. सो बाय पुटिंग वाई एंड जेड इक्वल टू जीरो इक्वेशन ऑफ प्लेन बिकम्स ट्वाइस एक्स इक्वल टू फोर. ओके, और ट्वाइस एक्स इक्वल टू फोर टू गेट कैंसल सो एक्स की वैल्यू हमें कितनी मिलेगी टू. दैट्स व्हाई आवर एक्स वैरीज फ्रॉम जीरो टू टू. सो दीज आर लिमिट्स ऑफ एक्स वाई एंड जेड. नाउ वी कंसिडर आवर रिक्वायर्ड वॉल्यूम इंटीग्रल एंड देयरफॉर वी इक्वल टू ट्रिपल इंटीग्रेशन ओवर वी ऑफ डेल डॉट एफ बार डीवी एंड विच इज इक्वल टू. नाउ एज वी नो डीवी की वैल्यू क्या होती है dx dy dz. नाउ वी सब्स्टिट्यूट वैल्यू ऑफ डीवी सो ट्रिपल इंटीग्रेशन ओवर वी डेल डॉट एफ बार की अगर आप वैल्यू पुट करें तो डेल डॉट एफ बार हमने कैलकुलेट किया था एंड दैट इज ट्वाइस एक्स. देन डीवी इज dx dy एंड dz एंड ऑलरेडी वी नो द लिमिट्स ऑफ x y एंड z. So in this step itself you can substitute the limits. So यहाँ पे सबसे पहले inner limit आएगा z का. So z varies from 0 to 4 minus 2x minus 2y. Now y varies from 0 to 2 minus x. Then x varies from 0 to 2. So these are limits. Now we evaluate this integration. So first of all we evaluate innermost integration. Now innermost integration is with respect to z. So we integrate this function twice x with respect to z. Actually हमने यहाँ पर dx dy dz की order भी change करनी चाहिए थी because here inner integration is with respect to z. So firstly you can write dz. Then middle one with respect to y, so you have to write dy and lastly we evaluate outermost integration that is with respect to x. So this is our proper order. Okay, now सबसे पहले evaluate होगा innermost integration. So this is innermost integration with respect to z. Okay, so with respect to z twice x क्या रहेगा, constant रहेगा और dz का integration आता है z. And hence our volume is integration where x varies from 0 to 2, y varies from 0 to 2 minus x and twice x is constant, we keep it as it is and dz ka integration abhi abhi maine bataya, it is z and z varies from 0 to, z ka upper limit kitna hai 4 minus 2x minus 2y.
ओके एंड दिस dy dx रिमेन एज इट इज. सॉरी फर्स्ट ऑफ ऑल वी राइट dy एंड देन वी राइट dx. अब नेक्स्ट स्टेप में हमें क्या करना है, वी अप्लाई दिस लिमिट्स. सो फर्स्ट ऑफ ऑल वी टेक इट्स अपर लिमिट. सो इंटीग्रेशन वेयर x वेरीज फ्रॉम 0 टू 2, y वेरीज फ्रॉम 0 टू 2 माइनस x, ट्वाइस x कांस्टेंट एज इट इज. अगर आप z की जगह पर अपर लिमिट पुट करते हैं तो हमें मिलता है 4 माइनस 2x माइनस 2y, और z का लोअर लिमिट कितना है 0. सो 0 नहीं भी लिखा तो भी चल सकता है. ओके एंड देन वी राइट हियर dy एंड देन dx. अब नेक्स्ट स्टेप में हमें क्या करना है, ये जो अपने पास इंटीग्रल है इसका इंटीग्रेशन लेना है विद रिस्पेक्ट टू y. अब विद रिस्पेक्ट टू y फिर से x का रोल क्या रहेगा, कांस्टेंट. ओके सो दिस ट्वाइस एक्स इज कॉन्स्टेंट, इस कॉन्स्टेंट को एक तो आप एज इट इज रख सकते हैं और यू में मल्टीप्लाई दिस ब्रैकेट बाय ट्वाइस एक्स, कुछ फर्क नहीं पड़ेगा. ओके आंसर विल बी सेम. सो विथ रिस्पेक्ट टू वाई ट्वाइस एक्स कॉन्स्टेंट है इसलिए मैं इसे एज इट इज रखती हूँ, और फोर डी वाई का इंटीग्रेशन आएगा 4y माइनस ट्वाइस एक्स इंटू डी वाई का इंटीग्रेशन आएगा ट्वाइस एक्स वाई, देन माइनस टू वाई का इंटीग्रेशन विद रिस्पेक्ट टू वाई आएगा माइनस टू वाई स्क्वायर अपॉन टू. ओके और यहाँ पर टू जो है कैंसल हो जाएगा. नाउ वी अप्लाई लिमिट्स ऑफ वाई, वाई वेरीज फ्रॉम जीरो टू टू माइनस एक्स एंड देन वी कीप दिस डी एक्स एज इट इज. नाउ वी अप्लाई लिमिट्स ऑफ वाई, तो y का अपर लिमिट कितना है 2 माइनस एक्स है. सो इक्वल्स टू इंटीग्रेशन वेयर x वेरीज फ्रॉम 0 टू 2, ट्वाइस x को हम एज इट इज रखते हैं और y को रिप्लेस करेंगे आप 2 माइनस एक्स से, सो ये 4 इंटू 2 माइनस एक्स. यहाँ पे माइनस ट्वाइस एक्स एज इट इज रहेगा और फिर से y को रिप्लेस कर देगी 2 माइनस एक्स से, माइनस यहाँ पे y स्क्वायर होने के कारण आपको मिलेगा 2 माइनस एक्स का स्क्वायर. ओके एंड अगर आप इससे लोअर लिमिट फाइंड करते हैं, सो लोअर लिमिट के लिए आप क्या करेंगे, y इक्वल्स टू 0 अगर पुट करेंगे तो यहाँ पर y 0 होने के कारण फर्स्ट टर्म 0 आएगी, ये भी टर्म 0 हो जाएगी एंड लास्ट टर्म इज ऑल्सो 0. सो कंप्लीट लोअर लिमिट इज 0 एंड देन वी राइट हियर dx एज इट इज. ओके अब हमें क्या करना है, इस ब्रैकेट को थोड़ा सा सिंप्लीफाई करना है. इस ब्रैकेट को सिंप्लीफाई करने के बाद आपको इंटीग्रेशन लेना है विद रिस्पेक्ट टू एक्स. अब यहाँ पर विद रिस्पेक्ट टू एक्स कोई भी टर्म यहाँ पर कांस्टेंट नहीं है, है ना, क्योंकि अपने पास सिर्फ एक ही वेरिएबल बचा हुआ है एक्स. ना वी सिंप्लीफाई दिस ब्रैकेट, सो इंटीग्रेशन देयर एक्स वेरीज फ्रॉम 0 टू 2, ट्वाइस एक्स को हम एज इट इज रखते हैं, तो यहाँ पे मिलेगा 4 टू 8 माइनस 4x, इस ब्रैकेट को माइनस ट्वाइस एक्स अगर मल्टीप्लाई करते हैं तो माइनस 4x माइनस माइनस प्लस 2x स्क्वायर. यहाँ पर अगर आप 2 माइनस एक्स होल स्क्वायर अगर लेते हैं तो हमें मिलेगा 4 माइनस 4x प्लस एक्स स्क्वायर, बट साथ में निगेटिव साइन भी है तो हमें यहाँ पर मिलेगा माइनस 4 प्लस 4x माइनस एक्स स्क्वायर एंड देन वी क्लोज दिस ब्रैकेट एंड देन वी राइट dx. अब हम देखते हैं कौन से टर्म्स कैंसिल होते हैं, तो 4x माइनस 4x गेट कैंसिल. ओके नाउ आफ्टर सिंप्लीफिकेशन हियर वी गेट v इक्वल्स टू इंटीग्रेशन हियर x वेरीज फ्रॉम 0 टू 2 ट्वाइस x इन ब्रैकेट 8 माइनस 4 इज 4, देन वी टेक टर्म्स ऑफ x तो यहां पर सिर्फ बचेगा माइनस 4x. अब हम लेते हैं x स्क्वायर की टर्म्स, तो ट्वाइस x स्क्वायर माइनस x स्क्वायर बचेगा, ट्वाइस एक्स स्क्वायर माइनस एक्स स्क्वायर इज ओनली एक्स स्क्वायर एंड देन डी एक्स. और फिर से इस ब्रैकेट को ट्वाइस एक्स से मल्टीप्लाई करना होगा, सो इक्वल्स टू इंटीग्रेशन वेयर एक्स वेरीज फ्रॉम 0 टू 2,
y से 1 से मल्टीप्लाई करने के बाद 8x माइनस 8x स्क्वायर प्लस 2x क्यूब dx. नाउ वी टेक इंटीग्रेशन विद रिस्पेक्ट टू x. तो 8x का इंटीग्रेशन आएगा 8x स्क्वायर बाय 2 माइनस 8 एज इट इज x स्क्वायर का इंटीग्रेशन आएगा x क्यूब बाय 3 प्लस 2 कांस्टेंट एज इट इज x क्यूब का इंटीग्रेशन आपको मिलेगा x टू द पावर 4 बाय 4 एंड वी अप्लाई लिमिट्स ऑफ x फ्रॉम 0 टू 2 अपर लिमिट माइनस लोअर लिमिट. तो अगर आप फर्स्ट टर्म पर अपर लिमिट अप्लाई करें अपर लिमिट मतलब x की जगह पर अगर आप 2 रख दें तो आपको मिलेगा 2 स्क्वायर इज 4 ओके 8 4 जा 32 एंड 32 अपॉन 2 कितना मिलेगा 16 माइनस यहां पे आप अगर x की जगह पर 2 रखते हैं तो आपको मिलेगा 2 क्यूब 2 क्यूब इज 8 8 8 जा 64 अपॉन 3 प्लस अगर आप 2 टू द पावर 4 फाइंड करेंगे देन यू विल गेट 16 16 टूज आर 32 32 बाय 4 अगर आप करते हैं तो आपको मिलता है यहां पर 8 ओके सो 16 प्लस 8 इज 24 माइनस 64 बाय 3 देन क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करने से आपको मिलेगा 72 माइनस 64 अपॉन 3 एंड 72 माइनस 64 आता है 8 सो इट्स आंसर इज 8 बाय 3 So this is required volume integral. Therefore, triple integration over V of del dot f bar dv इसकी वैल्यू हमें मिलती है 8 by 3 cubic unit. Okay. So in this way we find volume integral. So I hope आपको volume integral कैसे evaluate करना है ये सब चीजें ध्यान में आई होगी. जिन बच्चों ने first year में डबल इंटीग्रेशन ट्रिपल इंटीग्रेशन पढ़ा हुआ है तो उनको ये पार्ट इजीली समझेगा. बट जो डायरेक्ट सेकेंड ईयर से आए हुए बच्चे हैं तो उनको थोड़ा सा डबल इंटीग्रेशन और ट्रिपल इंटीग्रेशन का थोड़ा सा स्टडी करना पड़ेगा. ओके और उसमें भी मैंने आसानी से आपको बताया है कि हाउ टू फाइंड लिमिट्स विद द हेल्प ऑफ गिवन रीजन. ओके तो जैसे कि मैंने बताया वॉल्यूम इंटीग्रल मीन्स व्हाट इंटीग्रल व्हिच इज इवैल्यूएटेड ओवर द वॉल्यूम ऑफ द रीजन. ओके एंड वॉल्यूम इंटीग्रल कैन बी डिफाइंड एज ट्रिपल इंटीग्रेशन ओवर वी ऑफ डाइवर्जेंस ऑफ एफ बार डीवी. और डाइवर्जेंस ऑफ एफ बार मीन्स डेल डॉट एफ बार और डेल इज व्हाट वेक्टर डिफरेंशियल ऑपरेटर. डेल इज व्हाट वेक्टर डिफरेंशियल ऑपरेटर एंड दैट डेल कैन बी डिफाइंड एज आई डेल बाय डेल एक्स प्लस जे डेल बाय डेल वाई प्लस के डेल बाय डेल जेड. तो डेल डॉट एफ बार मीन्स अगर आपको डाइवर्जेंस का भी कंसेप्ट समझना है तो मैंने एक वीडियो में आपको डाइवर्जेंस डॉट प्रोडक्ट कैसे इवैल्यूएट करना है वो सब चीजें आपको एक्सप्लेन की हुई है. अगर किसी को उसमें कुछ दिक्कत है तो यू मे रेफर प्रीवियस वीडियो लेक्चर सो दैट यू कैन बेटर अंडरस्टैंड द कंसेप्ट ऑफ डॉट प्रोडक्ट एज वेल एज डाइवर्जेंस ऑफ वेक्टर. ओके सो दिस मुझे लगता है कि आपको वॉल्यूम इंटीग्रल कैसे फाइंड करना है ये सब समझ में आया होगा. सो हियर आई टेक सेकेंड एग्जाम्पल. So if f bar equals to twice zi minus xj plus yk, then evaluate triple integration over v of f bar dot dv. Actually यहाँ पर f bar dot dv मतलब आपको यहाँ पे find करना है f bar का integration. Okay और जिसके हमें dv की value मालूम है. dv क्या होता है? dx dy dz. तो सबसे important चीज है finding limits. Okay, so here you can go through the region of integration. So here volume V is bounded by surfaces x equals to 0, y equals to 0, x equals to 2, y equals to 4, then z equals to x square and z equals to 2. So all limits are given to us.
लोअर लिमिट ऑफ एक्स इज जीरो, अपर लिमिट ऑफ एक्स इज टू. ओके सो एक्स वेरीज फ्रॉम जीरो टू टू. वाई वेरीज फ्रॉम, तो वाई का लोअर लिमिट है जीरो, अपर लिमिट है फोर. एंड जेड की अगर आप बात करें तो जेड का लोअर लिमिट जो है एक्स स्क्वायर एंड अपर लिमिट इज टू. ओके एंड हियर इट इज आस्क्ड टू इवेल्युएट एफ बार डीवी, नॉट डाइवर्जेंस ऑफ एफ बार. ओके तो यहां पर सिर्फ आपको एफ बार का इंटीग्रेशन लेना है, ठीक है, ट्रिपल इंटीग्रेशन. सो हियर वी हैव गिवन एफ बार इक्वल्स टू ट्वाइस जेड आई माइनस एफ जे प्लस वाई के. ओके नाउ वी टेक लिमिट्स. या तो फिर यहां पर इंस्टेड ऑफ एफ बार डॉट डीवी हियर आई टेक डेल डॉट एफ बार डीवी. ओके और अगर आप डेल डॉट एफ बार फाइंड करते हैं तो डेल डॉट एफ बार मीन्स डेल बाय डेल एक्स ऑफ ट्वाइस जेड प्लस, बट यहां पर तो नहीं, यहां पर हमें एफ बार ही लेना है क्योंकि अगर आप डेल डॉट एफ बार फाइंड करते हैं देन इट गिव्स अस वैल्यू जीरो. सो हियर आवर वॉल्यूम इंटीग्रल इज ट्रिपल इंटीग्रेशन ओवर वी एफ बार डीवी, बट डीवी क्या होता है डी एक्स डी वाई डी जेड. ओके एंड हियर वी टेक लिमिट्स. सो यहां पर देखिए अगर आप एक्स वाई जेड की लिमिट्स ऑब्जर्व करें तो लिमिट्स ऑफ एक्स एंड वाई आर कॉन्स्टेंट, तो एक्स और वाई की लिमिट्स के लिए आप कोई भी सीक्वेंस ले सकते हैं. जैसे कि प्रीवियस एग्जांपल में हमने जेड की लिमिट जो है इनर मोस्ट लिए थे, देन वाई के लिए थे, देन एक्स के लिए थे, बट यहाँ पर एक्स और वाई की लिमिट्स आप यहाँ पर इंटीग्रेशन इंटरचेंज कर सकते हैं बिकॉज बोथ लिमिट्स आर कॉन्स्टेंट. बट जेड का लिमिट अगर आप देखें तो इसमें वेरिएबल प्रेजेंट है, दैट्स व्हाई इट विल बी योर इनर मोस्ट इंटीग्रेशन. तो लेती हूँ यहाँ पर x वेरीज फ्रॉम 0 टू 2, y वेरीज फ्रॉम 0 टू 4 एंड z वेरीज फ्रॉम x स्क्वायर टू 2. ओके एंड आवर f बार इज ट्वाइस z i माइनस x j प्लस y k. ओके एंड देन dx dy dz. dx लेकिन यहाँ पर हम सीक्वेंस लेंगे dz dy एंड देन dx. तो लिमिट्स आपको मिल चुके हैं, आपको बस ये इंटीग्रेशन इवेल्युएट करना है एंड अप्लाई द लिमिट्स. ओके सो आप इस एग्जांपल को ट्राई कर सकते हैं. सो विद दिस आई स्टॉप माय वीडियो लेक्चर. थैंक यू वेरी मच.